अगर तुम भी अपनी छींक को रोकते हो ये सोचकर कि लोग क्या खाएंगे, तो एक दिन बॉडी भी बोल देगी, ओ भाई मारो, मुझे मारो मारो। छींक रोकना कूल नहीं है, कभी कभी ये डेंजरस भी हो सकता है। जब आप स्नीज को अपने अंदर रोकते हैं तो बॉडी इतना ज्यादा प्रेशर क्रिएट करती है कि आपके विंड पाइप को भी फाड़ सकती है, और अगर विंड पाइप बच गया तो ईयर ड्रम की बारी है। और अगर आपने बार बार रोकने की कोशिश करी तो इससे आपकी रिब्स भी डैमेज हो सकती है। इसलिए अगली बार आपकी छींक रोकने से बेटर है आप